नहीं, इस पे तो कम से कम ये जो सेलिब्रिटीज का आपने नाम लिया है जी। इनकी अंतरात्मा को, मतलब हमें लग रहा है कि अंतरात्मा को इन्होंने अपने गिरवी रख दिया, या तो अपनी अंतरात्मा को इन्होंने डायजेपाम देकर के सुला दिया है कि सो जाओ अंतरात्मा, अब जब मोदी जी की सत्ता जाएगी तब तुम जाग जाना, जब तक मोदी जी हैं तब तक तुम सो ही रहो। अपना जो सोल है, इस सोल को इन्होंने सुला दिया है। और मोदी जी, जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा कि पेट्रोल की कीमत के बारे में बात नहीं करते, डॉलर के बारे में बात नहीं, बात करते थे ना, जब ये सत्ता में नहीं थे तब बात करते थे, तब करते थे। अब आज सत्ता में आ गए तो काहे में बात करेंगे भाई। ये मोदी जी ही कहते थे कि डॉलर गिरता है तो प्रधानमंत्री की गरिमा भी गिरती है, लेकिन जैसे ही ये सत्ता में आए उन्होंने उसको मतलब उसका उल्टा कर दिया। डॉलर गिरेगा तो पीएम की गरिमा बढ़ेगी, और डॉलर घटेगा तो पीएम की गरिमा मतलब बढ़ेगी, डॉलर बढ़ेगा तो पीएम गरिमा घटेगी। ये इनका मतलब थोड़ा सा दूसरे टाइप का पैमाना है। और अभी आपने नमूना की बात किया था, जो योगी जी ने कहा कि एक नमूना दिल्ली में है और कहां कहां। देखिए, इस बात को लेकर के हमारा राष्ट्रीय अध्यक्ष ने तुरंत ट्वीट भी किया था। आपको अगर रिकॉर्ड चेक करेंगे आप, तो पूरे हिंदुस्तान में अभी तक का रिकॉर्ड आप चेक करेंगे तो 85% जो विदेशी दौरा मोदी जी का है ड्यूरिंग पार्लियामेंट सेशन, 85%। तो अब योगी जी किसको कह रहे थे, नाम तो उन्होंने लिया नहीं। उन्होंने कहा कि जब देश में बहस हो रही होती है, जब कोई चर्चा होती है संसद में, तब वो दिल्ली वाला नमूना बाहर चला जाता है, विदेश चला जाता है। तो अब किसके लिए उन्होंने कहा, एक नमूना तो है जो संसद जैसे चलता है, वो नमूना विदेश चला जाता है। अब किस नमूने के बारे में योगी जी कह रहे हैं, वो तो योगी जी बेहतर बता पाएंगे, नाम तो उन्होंने बताया ना उस नमूने का। लेकिन हम लोग जो अज्यूम कर रहे हैं कि वो 85% जो फॉरेन उनका जो टूर होता है ड्यूरिंग पार्लियामेंट सेशन होता है प्रधानमंत्री जी को, तो हो सकता है कि योगी जी का निशाना वही बात हो मोदी जी या जो भी हो।